बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते दोस्तों। मेरा नाम राना उस्मान एडवोकेट है। आज मैं आपको सर्दियों में असीलों को या मुर्गियों को या बर्ड्स को वो कौन सी ऐसी चीज़ है जिसको इस्तेमाल कराया जाए जिससे इनको कम से कम ना तो सर्दी लगे, ना बुखार हो, और इस किस्म के जो सिम्टम्स आजकल आ रहे हैं उनसे बचाव हो सके जनाब। तो ये सबसे पहले मैं आपको एक इंजेक्शन दिखाऊंगा जिसका नाम टाइलोसीम है। आप सामने देख भी रहे हैं टाइलोसीम, ये उर्दू में लिखा हुआ है, ये इंग्लिश में है टाइलोसीम 20। ये आप ज़रा गौर से देखें, इस पर मुर्गी, बकरा और गाय, तमाम चीज़ों की तस्वीरें भी बनी हुई हैं। ये बहुत अच्छा इंजेक्शन है, इसको मैंने कई बार इस्तेमाल भी किया, लेकिन इसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हैं। अगर आप इसको इस्तेमाल करते हैं हद से ज़्यादा तो आपका जो बर्ड है वो मर भी सकता है। आपने कितना इस्तेमाल करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये देखें सिरिंज आप देख रहे हैं, इसको तकरीबन आपने ये 1 ml की ग्रेडिंग आप देखें, इस पर ये 1 ml है। इतना आपने नहीं भरना है, आपने सिर्फ ये 1 ml का जो आखिरी हिस्सा होता है इतना आपने अपने बड़े या छोटे बर्ड को देना है। उससे छोटा बर्ड होगा तो आप और कम कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी सख्त इंजेक्शन है। बहरहाल इस इंजेक्शंस के जो रिज़ल्ट्स हैं वो मार्विलियस हैं, बहुत अच्छे रिज़ल्ट्स हैं जनाब। और साथ एक आपको नज़र आ रहा होगा ओरल सॉल्यूशन है, एनरोसिम इसका नाम है। इसमें जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, एनरोफ्लॉक्सासिन ओरल सॉल्यूशन, ये आप इस्तेमाल करा सकते हैं, किसी भी कंपनी का हो। मैं कोई यहाँ पे ब्रांड की किसी किस्म की तशहीर नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ अपने फ्रेंड्स को, दोस्तों को वो चीज़ दिखाना चाहता हूँ जिससे इनको फ़ायदा हो। ये आपने इस्तेमाल कराना है पानी में, तकरीबन 1 ढक्कन डाल के 2 या 3 लीटर पानी के अंदर आपने डालना है। और वैसे इसको अगर आप इस्तेमाल करना चाहते हैं, डोज़ इसके ऊपर लिखी भी हुई है, इसके मुताबिक भी करें तो कोई हर्ज नहीं है। इससे एक तो आपके जितने भी परिंदे हैं, जानवर हैं, वो बिल्कुल तंदुरुस्त रहेंगे। ये बैकग्राउंड में आपको जानवर नज़र भी आ रहे होंगे। हालांकि कितनी ठंड है, हर किस्म की बीमारी से ये महफूज हैं, किसी किस्म की इन पे बीमारी नहीं है। आप देख सकते हैं आज काफ़ी दिनों के बाद धूप निकली है, लेकिन ये सब परिंदे जानवर जो हैं वो माशाल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक हैं। बतखों में भी आप ये यूज़ करवा सकते हैं, मुर्गियों में भी करवा सकते हैं, मुर्गों में भी करवा सकते हैं। लेकिन इसकी बस एक आपने जहन में ये रखना है कि डोज़ ज़्यादा ना हो। डोज़ अगर ज़्यादा होगी तो ये आपके लिए नुकसानदेह होगा। इसकी डोज़ बिल्कुल मुनासिब रखें और इसको इस्तेमाल करवाएं। और इसके मुतल्लिक़ कोई किसी किस्म का क्वेश्चन है तो वो भी आप हमसे कर सकते हैं। उस क्वेश्चन के बारे में भी मैं इंशाल्लाह आपको जवाब दूँगा। किसी और कंट्री में ये किसी और नाम से तो हो सकती है, लेकिन सॉल्ट यही इस्तेमाल किया जाएगा जो सॉल्ट मैंने आपको बताया। तो ये बर्ड्स मेरे देखें माशाल्लाह बिल्कुल सेहतमंद हैं, पानी में भी खड़े हुए हैं। इनको फिर भी ना नज़ला है, ना इस किस्म की कोई बीमारी है, ये आप ख़ुद अपनी आँखों से देख सकते हैं। थैंक यू फ्रेंड्स, थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम।